चीन के सूबे गोंग्श में मुसाफर बरदार तैयारा गिरकर तबाह हो गया। तैयारे में 133 अफराद सवार थे। गैर मुल्की खबर एजेंसी ने चाइना मीडिया के हवाले से बताया कि तैयारा कुनमिंग से ग्वांगझू जा रहा था। तैयारे में हलाक अफराद और जख्मियों के बारे में ताहाल कोई इतलात नहीं मिली, पर अमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। फ्लाइट ट्रैकिंग वेबसाइट्स के मुताबिक तैयारा फ्लाई करने के सिर्फ 1 घंटे तक फजा में दिखाई दिया। न्यूज़ अनफोल्ड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें।